हेलो गाइस, वेलकम बैक टू यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपनी बाइक की जो ब्रेक की आवाज़ है वो कैसे ठीक कर सकते हैं। एक्चुअली गाइस जब भी बरसात का मौसम आता है होता तो टेम्परेरी है, लेकिन फिर भी जो 3-4 महीने आते हैं ऐसे, तो उनमें जो बारिश की प्रॉब्लम है उसके कारण आपकी बाइक के जो लेदर्स में ऐसे पानी चला जाता है, तो उसकी वजह से जो है आपकी जो बाइक की ब्रेक है वो आवाज़ करने लगती है। तो उसको कैसे ठीक करेंगे ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। तो गाइस सबसे पहली बात जो मैं आपको जो बहुत ही बेसिक है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो गाइस एक्चुअली आपने देखा होगा कि ये बाइक का जो स्विंग आर्म होती है, जहाँ इसको हम झूला बोल देते हैं अपनी देसी लैंग्वेज में, तो जो झूले के साथ जो आपकी ब्रेक अटैच होती है, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ कि जो इसकी जो रोड होती है ब्रेक वाली, क्योंकि पीछे वाली ब्रेक की जो रोडी होती है जो लेदर्स में, तो वो जो है जब ऐसे आपके शोकर्स वगैरह बैठते हैं तो स्विंग आर्म भी वो स्विंग होती है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि वो टाइट हो जाती है। तो मैं आपको दिखाता हूँ ये। तो ये वाली जो रोड होती है, जब आपके स्विंग आर्म जो है आपके शोकर जब बैठते हैं तो ये टाइट हो जाती है। तो जब ये टाइट हो जाती है तो ये लेदर्स को भी जो है टाइट कर देती है। तो आपको क्या करना है इससे बचने के लिए, गैस आपको ब्रेक को थोड़ा सा नीचे रखना है, मतलब इतना टाइट नहीं कर देना कि ऊपर ही ब्रेक लगे, ऐसे थोड़ा सा इसमें जो है थोड़ी ज़्यादा प्लेस को छोड़नी है, क्योंकि ब्रेक तो लग ही जाएगी, अगर ऊपर जाके नहीं लगेगी तो नीचे भी लग जाती है। इसको थोड़ा सा आपको ढीला छोड़ना है, क्योंकि अगर ये टाइट रहेगा तो उतना टाइट जो है शोकर से बैठने के बाद जो स्विंग आर्म जब है वो टाइट कर देगी इस रोड को। तो इस वजह से जो है आपको थोड़ा सा इसको लूज ही रखना है। और गैस बरसात के मौसम में आपको जो है 3 महीने के बाद जो है आपको लेदर को जो है क्लीन करवा लेना। तो आप घर पे भी क्लीन कर सकते हैं, एक सैंड पेपर की मदद से आप इसको जो है लेदर्स को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा। तो चलिए जल्दी से मैं सैंड पेपर की मदद से लेदर्स को भी क्लीन कर लेता हूँ और साथ में इसके ड्रम को भी क्लीन कर लेता हूँ। और एक बात का आपको और ध्यान रखना है, जो इसके बीच में जितनी भी गंदगी होगी, जो कि कार्बन वगैरह जम जाती है, या फिर आपके जो ऑयल लगाते हैं आप ऐसे स्प्रिंग वगैरह पे, तो वो भी ऐसे घिस के जो है इसके साथ ही चिपक जाता है, तो उसको भी आपको अच्छे से क्लीन करना है। तो जल्दी से इसको मैं क्लीन कर लेता हूँ। तो इसको मैंने अच्छे से क्लीन कर लिया, जितना भी ऑयल वगैरह था, डर्ट वगैरह था, वो मैंने निकाल लिया है इसका। और अभी मैं इसको फिट करूँगा, आपको बताता हूँ कि कैसे इसको फिट करना है, और साथ में ग्रीस वगैरह आपको कहाँ पर अप्लाई करनी है वो मैं आपको बताता हूँ। तो गैस इन पॉइंट्स पे जो है आपके लेदर काम करते हैं, तो इन दोनों को जो है आपको अच्छे से पहले क्लीन कर लेना है कपड़े वगैरह की मदद से। उसके बाद थोड़ी थोड़ी जो ग्रीस है इन दोनों पे अप्लाई करनी है आपको। तो गैस बिल्कुल थोड़ी सी ग्रीस आपको अप्लाई करनी है, ताकि ये जो है आपके लेदर्स में ना जा पाए। तो आप यहाँ पर इंजन ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इंजन ऑयल क्या है जल्दी निकल जाएगा और साथ में मिक्स हो जाएगा, जब पानी वगैरह पड़ेगा तो आपके लेदर के साथ ही ये चिपक जाएगा। तो इसलिए ग्रीस प्रेफर करना आप लगाने के लिए। तो गैस अभी हम जो लेदर्स के स्प्रिंग है वो वापस से लगा देते हैं। तो गैस स्प्रिंग लगाने के बाद आपको थोड़ा सा स्ट्रेच करना है ऐसे दोनों लेदर्स को एक साथ पकड़ के, और ये इजीली ये सेट बैठ जाता है। आपको पहली बार थोड़ी दिक्कत हो सकती है, लेकिन ये आराम से सेट बैठ जाएगा। और गैस आपको थोड़ी सी जो ग्रीस है इनके दोनों को स्प्रिंग का है उन पर भी थोड़ी सी अप्लाई कर लेनी है, ताकि ये आवाज़ ना करें। और गैस जो फालतू ग्रीस है उसको आपको एक कपड़े से जो साफ़ कर देना है। आप इसमें ग्रीस का उपयोग कीजिए, अगर आप इंजन ऑयल करते हैं उपयोग तो आपको पता है कि वो जल्दी से जो फैल जाता है और साथ में इतनी देर जो है टिका भी नहीं रहता। और गैस लास्ट में एक बात आपको और बताना चाहता हूँ, जब भी आपकी बाइक ऐसे गंदगी वगैरह में जाती है, कीचड़ वगैरह में जाती है, तो आपको तभी इसमें यहाँ पर पानी मार के इसको जो है धो लेना है, ताकि इसमें जो गंदगी वगैरह है वो निकल सके। एक्चुअली गैस जो मिट्टी वगैरह जाएगी इसमें, तो इसलिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा ब्रेक को लूज़ रखना है। अगर आप इसको टाइट रखते हो तो आपका कभी कभी व्हील भी लॉक हो जाता है, क्योंकि मिट्टी वगैरह इसमें जाएगी ड्रम में। तो इस वजह से आपको जो है थोड़ा सा ब्रेक को लूज़ रखना है, ताकि आपके लेदर्स पे भी कोई इफेक्ट ना पड़े और आपका व्हील वगैरह भी जो लॉक ना हो। एक्चुअली जब मिट्टी चली जाती है तो क्या होता है, जब आपकी ब्रेक टाइट होती है तो वो आवाज़ भी इसी वजह से कभी करती है। तो इस बात का आपको जो है खास ध्यान रखना है कि आपको थोड़ी सी ब्रेक जो है इसकी लूज रखनी है। तो बस ये थी आज की वीडियो, आपको कैसी लगी मुझे जरूर बताना। अगर अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइब करना जो फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है और मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेकर आता रहता हूँ। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस, बाय बाय, टेक केयर।